तो चलते हैं गाड़ी को नया करने, गाड़ी नया लेने। तो सेटिंग में चलो। ओ माय गॉड, यहाँ अरे गैराज चलो, गैराज देखो यहाँ सेटिंग, गैराज गैराज में चलो, गैराज में यस करो। और उसके बाद आ चुके हैं गैराज में। सबसे स्पीडी वाला गाड़ी खरीदने वाला हूँ अभी। तो देखिए ये 2000 में दे रहा है, ये 6000 में दे रहा है, लेकिन ये 6000 285 किलोमीटर पर आवर है। इसको खरीद लेते हैं गाय। ये 6000 में दे रहा है। ओ रियल ड्राइविंग क्रैश। अब चलाते हैं इस गाड़ी को। अभी लिए हैं, पेंट भी चेंज हो सकता है, लेकिन अभी इसे खरीदे हैं तो इसका टेस्टिंग कर लेते हैं। 285 किलोमीटर पर आवर का स्पीड है इसका, तो स्पीड करते हैं। ये पुलिस से पकड़ाएगा या नहीं, देखो ये और रियल वाला ड्राइविंग मज़ा आ जाएगा भाई। ये स्पीड पकड़ेगा, प्राक प्राक धर लेगा। ओ माय गॉड, हाईवे से टकरा गए हैं। जल्दी जल्दी भागो जल्दी, पुलिस को खोजते हैं और उससे इस गाड़ी से रेस करवाते हैं। तो वेयर आर यू प्लीज, आई एम सर्चिंग यू। वाह, अभी मेरे पास 1100 कुछ रुपया है। ओ माय गॉड, पुलिस आ गया। ओ बच गए हो, चलो ठोक दिए भाई, अब भागना पड़ेगा। ओ माय गॉड, भाग भाई भागो। ओ माय गॉड, स्पीड इस गाड़ी का है भाई। देखो पुलिस को अभी छोड़ के भाग जाता हूँ। अभी नया वाला गाड़ी खरीदे हैं, इससे देखो इसका कलर भी चेंज करूँगा। अभी नहीं, थोड़ा सा एक आध बार देख लेता हूँ पुलिस से रेस करके। ओ माय गॉड, ओ आ गया भाई, बचना पड़ेगा। ओ भाई भाग, जल्दी भाग भाई, जल्दी फास्ट। ओ बच गए, बच गए। ओ भाग, ओ तेरी हाँ, ओ ते उड़ा दिया। अब का, अरे हटना यार, जल्दी भाग यार। स्पीड इसका गाड़ी का दफर भी मुझे मार रहा है यार, इतना मार गया। चलो बच गए। ये वाओ, ये करके दिखाओ मना, ये करके दिखाओ मुन्ना। कहाँ गए हो पुलिस मुन्ना, आ जाओ मेरे पास मुन्ना। आई एम ड्राइविंग टू नाउ मुन्ना। ये वाह। ओ मुन्ना आ गए हो रे बच्चू। अब ओ समझ गया, मर गए इसका भी स्पीड बहुत ज़्यादा था, लेकिन ये 2-3 को मिल जाता है, इससे मुझे मार देता है, तो इसलिए मैं मर गया। तो इसको गेम को एंड करते हैं। यहाँ पे डॉलर खरीदेंगे तो नया आ जाएगा, लेकिन इसमें 1500 खोज रहा है यार। मेरे पास 1300 है, यही नहीं देगा, नहीं दे पाएगा। देखो नहीं ना आ रहा है, ये खरीदना पड़ेगा मुझसे। पैसा इसमें नहीं लगाना है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।